आज भाई हमारे गौरव भाई एक ज्ञान की बात करते हुए हमारे चंदोदी के एसएम कॉलेज के पहलवान साहब ज्ञान की बात करते हुए सुनते हैं। आइए आज जिम कम शायरीबाजी हो रही है। ब्लॉग एंड चैनल आप सभी का स्वागत है आज के ब्लॉग में। तो आज है हमारा 13 डे, तो 13 नहीं 30 डे बोलने में थोड़ा कन्फ्यूज़न रहता है, जैसे कि 20 और 30 में कन्फ्यूज़न रहता है, ऐसे ही 13 में कन्फ्यूज़न हो गया। तो आज हमारा 30वां दिन हमारे जिम का 100 डेज चैलेंज का। तो आज हमारे हो चुके हैं 3 पड़ाव पूरे, मतलब हो जाएंगे। मैं जा ही रहा हूँ जिम। तो गाइस आप सभी लोगों को सपोर्ट रखना है, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखिए, शेयर करिए। तो चले करते हैं बैक। गाइस आ चुके हैं अब हम जिम में। हाँ ये मोटा मोटा पेट ये कम नहीं होने का भाई, तो पता नहीं कब होगा कम। तो पर आज हम लगाने वाले हैं चेस्ट और ट्राइसेप। देख सकते हो आकाश भाई लगा रहे हैं। 60 तो पड़ा हुआ ही है और बाकी 20 की रॉड, 70-80 वो भी चेस्ट। हम मारते हैं, हम मारेंगे 10 की के बाद। बॉडी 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 असली बॉडी है भाई। ये तो है, ये लेते हैं, ये कीड़ा हो रहा है अब हो गई हमारी चेस्ट की एक्सरसाइज पूरी। तो हम मार रहे हैं भाई साहब ट्राइसेप। यो अब देखते हैं मुझ पर पड़ती है नहीं पड़ती है। और ये भाई हमारे नए ब्लॉगर, तो मैं कुछ दिनों में इनकी आईडी शेयर कर दूंगा। भाई कह रहे हैं हम भी ब्लॉग बनाएंगे, तो बिल्कुल सब ब्लॉग बनाएं। ये भाई देख सकते हैं भाई एक नंबर लग गई लग गई। आज भाई हमारे गौरव भाई एक ज्ञान की बात करते हुए हमारे चंदोदी के एसएम कॉलेज के पहलवान साहब ज्ञान की बात करते हुए सुनते हैं। आइए चलो भाई एक ज्ञान की बात बताते हैं। मतलब दुनिया में ना सभी अलग दिखना चाहते हैं, यानी कि भाई हम अलग दिखें। तो सबसे बढ़िया बता रहा हूँ, गारंटी से अलग दिखोगे। अभी ठंड आने वाली है, स्वेटर पहन लो अभी। बहुत काट दी भाई, बहुत काट दी, बहुत काट दी भाई, बहुत काट दी। बहुत तगड़ी बात कर दी इन्होंने आज जिम कम शायरीबाजी हो रही है। मैंने कहीं मुशायरा में ना शायरी नहीं दिखा ना, तो भाई शायरी सुनाता है ना। शायरी कुछ इस प्रकार है, तेरी जिंदगी से चला जाऊं ये तेरी दुआ।
चला जाऊं ये तेरी दुआ थी, वाह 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 और तेरी हर दुआ कबूल हो ये मेरी दुआ। तालियां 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 हो गई हो गई। तो आज उसका बहुत शायरी वाला तो गाय, मिलता अगले दिन। लाइक कमेंट या सब्सक्राइब करना नहीं भूला तो बाय बाय।